वो कर दो बेड़ा पार। हाथ उठाकर पीछे बैठे कुरुक्षेत्र वालों, तुम लोग जलेबी खाने आए हो क्या? उठा दो ना हाथ। कर दो बेड़ा पार मेरे बागेश्वर सरकार। कर दो बेड़ा पार मेरे बागेश्वर सरकार। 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 कर दो कर दो बेड़ा पार मेरे बागेश्वर सरकार। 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 दोनों हाथ उठाकर आनंद आएगा। इस गीत की रचना इस पगला ने ही की है। इसे दोनों हाथ उठाकर हनुमान जी से कहो। हर कोने कलमस कसार की लगी हुई है ढेरी। हर कोने कलमस कसार की लगी हुई है ढेरी। हर कोने कलमस कसार की लगी हुई है ढेरी। हर कोने कलमस कसार की लगी हुई है ढेरी। नहीं ज्ञान की किरण कहीं भी हर कोठरी अंधेरी। नहीं ज्ञान की किरण कहीं भी हर कोठरी अंधेरी। आकर कर दो तुम उजियार। आकर कर दो तुम उजियार मेरे बागेश्वर सरकार। आकर कर दो तुम उजियार मेरे बागेश्वर सरकार। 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 कर दो बेड़ा पार। जो ताली नहीं बजाएगा अगले जन्म में उसकी शादी 55 साल बाद होगी। फिर हमारे पास आकर तुम्हारी जी मत लगाना। उठा दो ना हाथ। दूसरी प्रार्थना करो। जीवन नैया डूब रही है मेरी भवसागर में। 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 हरि भजन का अमृत भर दो इस मन के गागर में। हरि भजन का अमृत भर दो इस मन के गागर में। हनुमान जी महाराज राम रसायन तुम्हारे, इसलिए हमने उनसे मांगा क्या?
हरि भजन का अमृत भर दो इस मन के गागर में। ओ हरि भजन का अमृत भर दो इस मन के गागर में। ओ हरि भजन का अमृत भर दो इस मन के गागर में। ओ हरि भजन का अमृत भर दो इस मन के गागर में। आकर बन जाओ पतवार। पतवार जानते हो ना, तो हनुमान जी को पुकारो दोनों हाथ उठाकर। आकर बन जाओ पतवार। आकर बन जाओ पतवार मेरे बागेश्वर सरकार। आकर बन जाओ पतवार मेरे बागेश्वर सरकार। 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 कर दो हाँ कर दो बेड़ा पार मेरे बागेश्वर सरकार। कर दो मेरा पार मेरे बागेश्वर सरकार। मेरे बागेश्वर सरकार। मेरे बागेश्वर सरकार। मेरे बागेश्वर सरकार। मेरे बागेश्वर। पीछे वाले भी दोनों हाथ उठाकर झूलो। और हमने अंतिम अर्जी लगाई बालाजी से, दास धीरेन्द्र की सुनी है जैसे सबकी तुम सुन लियो। पुज गुरुवर की सुनी है जैसी सबकी तुम सुन लियो। क्या अर्जी लगाई हमने सुना था पहले, दास धीरेन्द्र की सुनी है जैसे सबकी तुम सुन लियो। पुज गुरुवर की सुनी है जैसी सबकी तुम सुन लियो। दास धीरेन्द्र की सुनी है जैसे सबकी तुम सुन लियो। पुज गुरुवर की सुनी है जैसे सबकी तुम सुन लियो। जो आए हनुमान कथा में बेड़ा पार लगइयो। जो आए हनुमान कथा में बेड़ा पार लगइयो। जो आवे हनुमान कथा में बेड़ा पार लगइयो। जो आए हनुमान कथा में बेड़ा पार लगइयो। और बालाजी से अंतिम बात कही, सबकी सुन लो। सबकी अर्जी करो स्वीकार। सबकी अर्जू कर स्वीकार। सबकी अर्जी कर स्वीकार। मेरे बागेश्वर सरकार। सबकी अर्जी करो स्वीकार। मेरे बागेश्वर सरकार। मेरे बागेश्वर सरकार। मेरे बागेश्वर सरकार। कर दो बेड़ा पार। कर दो बेड़ा पार। मेरे बागेश्वर सरकार। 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 कर दो बेड़ा पार। ओ, कर दो बेड़ा पार मेरे बागेश्वर सरकार। मेरे बागेश्वर सरकार। मेरे
मेरे बागेश्वर सरकार, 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 मेरे बागेश्वर सरकार। रामचंद्र भगवान की 5-10 मिनट और बैठ जाओ। कर दो बेड़ा पार मेरे बागेश्वर सरकार, कर दो बेड़ा पार मेरे बागेश्वर सरकार, मेरे बागेश्वर सरकार, मेरे बागेश्वर सरकार। यही है विनती रामदूत अतुलित वरदा अंजनी पुत्र पवन सुत नाम।